इसके ऊपर पत्थर मारने का बोल रहा हूँ, इसके ऊपर बोतल के से ऊपर। वो भी तब भी वैसा साउंड नहीं आएगा आई थिंक। परफेक्ट बैठा है वही। ऐसे फोन फूटेगा क्या लेकिन ये? तो इसको ऐसे रखो ना, ऐसे फोड़ना क्या? एक काम कीजिए रवि दादा, एक टेक में तो लीजिए जाइए, आवाज आएगा जी। हाँ, एक टेक में जो आएगा सो आएगा। 2 बॉटल है, 2 टेक। हाँ तो फिर दूसरा टेक देख लेंगे अगर इससे। ठीक है चल। मुझे वो कांच का भी साउंड चाहिए ना, ये बोल रहा हूँ। कांच जो हाँ, फूटेगा ना। इससे जो आवाज आता है वो वाला ना। हाँ, थाप करके जाना चाहिए। चल कर ले, चलो शीशा फिर मारे देखते ना। वीडियो को छोड़ दे, पहले अपने साउंड में देख कर ले।